एक इंटरव्यू में रतन टाटा सर से किसी ने पूछा कि लाइफ में सफल होने का मूल मंत्र क्या है, तो उन्होंने एक सिंपल सी बात कही, अगर तुम्हें सिर्फ सफल होना है तो अकेले चलो, लेकिन अगर उससे भी आगे जाना है तो तुम एक ऐसे दोस्त के साथ चलो जिसके ऊपर तुम आंख बंद करके भरोसा कर सकते हो। इतिहास गवाह है, जब भी दो दोस्त मिलते हैं दुनिया बदल देते हैं। मार्क जकरबर्ग और उनके दोस्त ने मिलकर फेसबुक बनाया, बिल गेट्स और उनके दोस्त ने मिलकर माइक्रोसॉफ्ट बनाया, स्टीव जॉब्स और उनके क्लोज फ्रेंड ने मिलकर एप्पल बनाया। इस रील को उस दोस्त को टैग करो जिसके ऊपर तुम आंख बंद